हेलो फ्रेंड्स। तो अब हम पढ़ेंगे अपने अल्फ़ाबेट्स के लेटर ई के बारे में। तो जैसे कि आप सभी यहाँ देख सकते हैं कि मैंने इसके साउंड्स के टाइप के बारे में लिखा हुआ है कि कितनी तरह के इसके साउंड्स होते हैं। तो जैसे हम पहले साउंड के बारे में पढ़ेंगे, ए, एग, एट, एल्बो। इसी तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है छोटा आ और बड़ा आ। तो जैसे कि इसका साउंड होता है अर्थ, अर्न, आई। फिर यहाँ पर लिखा हुआ है बड़ी ई। तो जैसे इसके साउंड होते हैं ईयर, 11, ईगल। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप सभी मेरे साथ बने रहिए और मुझे इसी तरह से मोटिवेट करते रहिए। और अब हम इसके नेक्स्ट लेटर, अल्फ़ाबेट के नेक्स्ट लेटर एफ़ के बारे में पढ़ेंगे। थैंक यू।